की YouTube न्यूज चैनल के दर्शकों का स्वागत है। आप देख रहे हैं न्यूज एक्सप्रेस की विश्वसनीय खबरें YouTube के माध्यम से आपके मोबाइल पर। आगे बढ़ते हैं प्रमुख खबरों की ओर। क्षेत्र में दिन दहाड़े बुजुर्ग व्यक्ति का बैग छीनकर युवक हुए फरार, पुलिस कर रही है जांच। अजमेर के कॉन्वेंट स्कूल के बाहर रिटायर्ड रेलवे कर्मचारी से लूट की वारदात सामने आई। मोटरसाइकिल बदमाश बुजुर्ग का हजारों रुपए से भरा थैला झपट्टा मारकर लेकर फरार हो गए। पीड़ित ने मामले की शिकायत अलवर गेट थाना पुलिस को दी। पुलिस ने मामले की शिकायत पर घटना स्थल के आसपास के लगे सीसीटीवी खंगालना शुरू कर दिए। घटना के बाद अलवर गेट थाना पुलिस मौके पर पहुंची है और कॉन्वेंट स्कूल में लगे सीसीटीवी कैमरे और आसपास लगे सीसीटीवी कैमरे के फुटेज खंगाल रहे हैं। बात कर लेते हैं। अलवर गेट SBI बैंक से पेंशन के 25,000 रुपये निकलवा कर घर ले जा रहे थे। इस दौरान कॉन्वेंट स्कूल के बाहर पीछे से तेज रफ्तार में मोटरसाइकिल सवार बदमाश ने झपट्टा मारकर थैला छीनकर फरार हो गए। मैं पेंसिल लेने आया था स्टेट बैंक और वहाँ से लेके जाना था जरा अलवर गेट तक, तो कॉन्वेंट स्कूल के आगे कोई गाड़ी पे आया, हाथ से थैला छीन लेके भाग गया। अच्छा, क्या काई के पैसे थे और क्या पेंसिल लेके आया था 25,000। कौन थे आप पहचान? अब पहचानता तो फिर बात ही कर, हमने अच्छी तरह देखा ही नहीं। हम तो सिर्फ गाड़ी को देखते रह गए किधर जा रहा है, वहाँ तक चौराहे तक तो देखा मैंने उसको। फिर मेरे को बुलाने, गाड़ी वाले सब खड़े थे, पुलिस खड़ी थी, यहाँ पे चौकीदार रहते ना, वो बुला के लाए। उन्होंने कहा कि अभी जाओ अलवर गेट पर था रिपोर्ट लिखाने। आ रहे थे आप? जोन्सगंज राजीव कॉलोनी। क्या नाम है आपका? रामदीन। बाबू जी किस में काम करते थे? कहीं में जॉब करते थे? केरिज कारखाने में। रेलवे में काम करते थे? हाँ। ठीक, कितने पैसे थे उसमें? 25,000। में अमृत महोत्सव के तहत कांग्रेस सेवा दल की ओर से अजमेर के प्रभारी मंत्री महेंद्र सिंह मालविया एक दिवसीय दौरे पर पहुंचे। आजादी के 75वें अमृत महोत्सव के तहत अखिल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सेवा दल की ओर से अमृत गौरव दांडी यात्रा निकाली जा रही है। दांडी यात्रा 4 और 5 मई को अजमेर पहुंचेगी। यात्रा की व्यवस्था और समीक्षा की बैठक के लिए अजमेर के प्रभारी व राजस्थान के जल संसाधन मंत्री महेंद्र जी सिंह मालवीय एक दिवसीय दौरे पर अजमेर पहुंचे और यात्रा की तैयारियों को अंतिम रूप देने के लिए कांग्रेस पदाधिकारियों व कार्यकर्ताओं की बैठक ली। देखो साथियों, ये यात्रा गुजरात से प्रारंभ होकर दिल्ली राजघाट तक जाएगी और जब गुजरात से राजस्थान में प्रवेश इस यात्रा ने किया था, तब राजस्थान के मुख्यमंत्री जी, हमारे अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के दोनों ही प्रभारी अजय माकन जी और मुकुल वासनिक जी और सरकार के कई मंत्रियों ने गुजरात सीमा पर उनका स्वागत किया था और 2 तारीख को ये अजमेर जिले के अंदर प्रवेश कर रही है। अभी हमारे तमाम नेता, कार्यकर्ता, पदाधिकारी सब ने हमने मिलकर ये तय किया है कि अजमेर के अंदर इस गौरव यात्रा का हम बहुत जोरदार तरीके से स्वागत करेंगे। ये देश की आज़ादी का 75वां वर्ष है, देश की आज़ादी का, और इससे पूरे देश के अंदर हम एक संदेश देना चाहते हैं कि इस देश की आज़ादी हमको कोई रास्ते चलते नहीं मिली है। इस देश की आज़ादी के पीछे कई देश के भक्तों ने, देश के दीवानों ने अपनी कुर्बानियाँ दी हैं, जिसमें महात्मा गांधी जी जैसे महापुरुष जो शहीद हुए, तब जाके देश की आज़ादी हम सबको मिली है। इस देश की आज़ादी को हम ताज़ा कर सकें और पूरे देश में एक संदेश दे सकें कि देश आज भी, कांग्रेस पार्टी आज भी ताकतवर है, देश की एकता और अखंडता के लिए एक है और इस देश को किसी भी तरह से कमज़ोर नहीं होने देंगे। जिस तरह का देश और प्रदेश में माहौल चल रहा है, सांप्रदायिक, देश और प्रदेश में माहौल ऐसा कुछ भी नहीं है। राजस्थान में जिस तरह से हमारे मुख्यमंत्री जी ने बजट रखा है, इस बजट की बहुत सराहनाएं हो रही हैं। किसान हो, मजदूर हो, नौजवान हो, कर्मचारी हो, सभी में खुशी की लहर है और अशोक गहलोत साहब के नेतृत्व में चुनाव लड़ा जाएगा
राजस्थान में दोबारा हम राज लेके आएंगे। कांग्रेस पर तुष्टीकरण का आरोप लगा दिया रही है बीजेपी। किसने लगा दिया? तुष्टीकरण किसने लगाया? बीजेपी लगा रही है। बीजेपी क्या क्या नहीं लगा रही, ये बात पूछी जाए। बीजेपी जितना झूठ बोल सकती है वो उतना झूठ बोलती है, और वे तुष्टीकरण के नाम के ऊपर कुछ भी बोल सकती है। इस बातों में कोई दम नहीं है। पानी को लेकर एक बड़ी समस्या है, बिजली कटौती को लेकर भी सरकार को लगातार बीजेपी कह रही है। देखो, बिजली कटौती सिर्फ राजस्थान में है ऐसा नहीं है, ये पूरे देश के अंदर बिजली कटौती का मामला है। और इन दिनों में जब डैमों के अंदर पानी कम होता है और बिजली उत्पादन कम होती है, कुछ कोयला अन्य क्षेत्र से आता है, तो पूरे मुल्क के अंदर एक बार बिजली की समस्या रहती है, लेकिन इसको समय रहते हुए ठीक करा लिया जाएगा। जहाँ तक इस शहर के अंदर पेयजल का सवाल है, आते ही मैंने कलेक्टर साहब से मीटिंग कर ली, हमारे पदाधिकारी भी साथ में थे, और उनको निर्देश दिए कि जहाँ जहाँ जिन वार्डों में पानी की दिक्कत है। अजमेर हाई सिक्योरिटी जेल में नहीं थम रहा मोबाइल मिलने का मामला। अजमेर की हाई सिक्योरिटी जेल में मोबाइल मिलने का मामला सामने आया। जेल पैरी ने सिविल लाइन थाने में मामला दर्ज करवाया। पुलिस मामले की जांच में जुटी है। मोबाइल बंद पर टूटा हुआ है, लेकिन इसके साथ चार्जर, सिम व ईयरफोन भी मिला है। एसआई हरिराम ने बताया कि हाई सिक्योरिटी जेल के वार्ड संख्या 1 के ब्लॉक नंबर 1 की कोठरी संख्या 1 में बंद बंदियों दिलीप मोगा, पुत्र पूनाराम व जितेंद्र सिंह दरबार सिंह की रात के समय आकस्मिक तलाशी ली। इस दौरान जियो का कीपैड मोबाइल फोन टूटा हुआ बंद हालत तथा कंपनी की सिम व चार्जर, ईयरफोन भी मिला, जिसे जब्त कर बंदियों के विरुद्ध कारागार अधिनियम राजस्थान संशोधन 2015 के तहत मुकदमा दर्ज करवाने की कार्रवाई की। क्या मामला है और किसने दर्ज कराया? दिनांक 27/4/2021 को हाई सिक्योरिटी जेल से विजय सिंह सन ऑफ सतवीर सिंह उपस्थित थाना और एक रिपोर्ट पेश की, जिसमें एफआईआर नंबर 189/22 दर्ज किया गया है और जांच जारी है। क्या शिकायत है सर? शिकायत है जेल में मोबाइल मिला है सिक्योरिटी जेल में, जिसमें उस बैरिक में दिलीप फोगा। अजमेर के सिविल लाइन थाना क्षेत्र में घुघरा गांव में 2 गुटों में हुआ झगड़ा, जिसमें 2 मोटरसाइकिल तोड़ने और एक मोटरसाइकिल में आग लगाने का मामला सामने आया। पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर पूछताछ जारी कर दी है। देर रात घुघरा गांव में 2 पक्षों में हुए विवाद की सूचना पर अजमेर एसपी विकास शर्मा, एडिशनल एसपी विकास सागवान, डीओ छवि शर्मा, राजेंद्र शर्मा, थाना अधिकारी अरविंद चारण थाने के रास्ते के साथ मौके पर पहुंचे और मामला शांत करवाया। डीएसपी छवि शर्मा ने बताया कि इस मामले को लेकर 8 लोगों को पकड़ा है और पूछताछ की जा रही है। चमड़ागढ़ निवासी साहिल मोहम्मद की रिपोर्ट पर मामला दर्ज करवा लिया गया है। वो बोले कि यार मैं तो सुबह 7 बजे होकर के आ गया और रात को जाता था। हाँ, वो निकल गया अब तक। भैया मैं आगे आ रहा हूँ रे। 2 घंटे के अंदर पूरी बात आप खड़ा भी है। भैया इधर देख लो, सही देख लो, इधर देख लो भैया। आपको किस चीज़ का विवाद था और कितने जनों को डिटेन किया है? ये जो थाने पे हमें सूचना मिली है 1:15 बजे के आसपास मिली है। ये घटना 12:15 के आसपास की है। घुघरा में मेन रोड पर एक चाय की थड़ी पर कुछ 2 पक्षों का विवाद हुआ। 2 समुदाय थे, उनका विवाद हुआ। कोई छोटी सी बात को लेकर विवाद हुआ जो आगे बढ़ गया, जिसके अंदर उनकी बाइक्स को नुकसान पहुंचाया गया है। 2 बाइकों को तोड़ा गया है। एक बाइक में आग भी लगी है। अब वो किस कारण से लगी है उसके तफ्तीश। इंजीनियरिंग कॉलेज के छात्र छात्राओं ने किया विरोध प्रदर्शन, जिला कलेक्टर को दिया ज्ञापन। अजमेर की विभिन्न इंजीनियरिंग कॉलेज के छात्र छात्राएं अपनी विभिन्न मांगों को लेकर काफी दिनों से आंदोलनरत है, लेकिन कॉलेज प्रशासन की ओर से उनके किसी भी मांग के ऊपर ध्यान नहीं दिया जा रहा है। इसी के चलते आज विभिन्न इंजीनियरिंग कॉलेज के छात्र और छात्राओं ने प्रदर्शन करते हुए कॉलेज प्रशासन और यूनिवर्सिटी के खिलाफ नारेबाजी कर अपने रोष का इजहार किया और रैली के रूप में अजमेर कलेक्टर पहुंचे।
इंजीनियरिंग के छात्र छात्राओं ने जिला कलेक्टर अंशुदीप से मुलाकात कर ज्ञापन सौंपा। किसको लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं और क्या है नाम? जी मेरा नाम अमीशा है। हम लोग अजमेर इंजीनियरिंग कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं यहाँ पे सब, और हमारा बीटीयू के जो वीसी हैं उनके खिलाफ प्रदर्शन चल रहा है। बात यह है कि उधर वहाँ से हमारी मांगे मानी नहीं जा रही है। बीटीयू की खुद की जो यूनिवर्सिटी है वहाँ पे 8 दिन हो गए, और कॉलेजेस इतने सारे कॉलेजेस हैं, यहाँ इतने सारे मतलब प्रदर्शन चल ही रहा है, बट वहाँ से कोई मांगे नहीं हो रही हमारी। मांगे हैं आपकी और हमारी मांगे ये हैं कि जितने भी ऑड सेमेस्टर हैं, फर्स्ट हो गया, थर्ड हो गया, फिफ्थ हो गया, उनके जो शेड्यूल डेट थी वहाँ एग्ज़ाम्स नहीं हुए हैं। उसके अलावा वो एग्ज़ाम रोकने के बावजूद अगला जो इवेंट सेमेस्टर है वो स्टार्ट करा दिया गया है। तो अब अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी ओबीसी विभाग के राष्ट्रीय अध्यक्ष अजमेर दरगाह शरीफ में सर्वप्रथम रोजा इफ्तार में शिरकत दी, कौमी एकता का दिया संदेश। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी ओबीसी विकास विभाग के अध्यक्ष कैप्टन अजय यादव ने ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह में मखमली चादर एवं हकीकत के फूल पेश कर देश में अमन चैन की बाबा ने देखिए थोड़ा इधर मैम आप मैडम थोड़ा सा दस्तारबंदी की कैप्टन अजय यादव ने दरगाह शरीफ में एक मिनट ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह में आप आए, क्या महसूस कर रहे हैं आप? आज यहाँ पर गरीब नवाज के यहाँ बहुत ही आज धार्मिक दिन है। यहाँ पर आकर उनका आशीर्वाद लिया, और पहली दफ़ा अखिल भारतीय पिछड़ा वर्ग का चेयरमैन बनने के बाद यहाँ पर आकर पूजा अर्चना करी। और मेरी यही गुजारिश है सांप्रदायिक ताकतों से कि वह जाति और धर्म के नाम से केवल सत्या को हटाने की बात करते हैं। जितने भी ये लोग जो आरएसएस के लोग हैं, बजरंग दल के लोग हैं, इनका मकसद केवल सत्ता हथियाना है, चाहे वो कभी हिजाब के नाम से, कभी दूसरे के नाम से। और मेरा यही कहना है कि अल्लाह और भगवान और परमात्मा सब एक है। भाईचारे को बढ़ाने के लिए हमें इन सांप्रदायिक ताकतों का हराना पड़ेगा, जो देश में को बांटने की बात कर रहे हैं, देश में उन्माद फैलाने की बात कर रहे हैं। और उसके लिए जो धर्म निरपेक्ष ताकतें हैं, उनसे मेरी विनती है कि वो अजमेर स्मार्ट सिटी को देखते हुए कचेरी रोड के मेन रोड पर बना गड्ढा हादसे को न्योता दे रहा है। अजमेर स्मार्ट सिटी के तहत एलिवेटेड रोड का कार्य चल रहा है। कचेरी रोड में मेन रोड पर 8 फीट का गड्ढा जो कि हादसे को न्योता दे रहा है। प्रशासन कोई ध्यान नहीं दे रहा। अब जब कोई बड़ा हादसा होगा तभी प्रशासन की नींद उड़ेगी। समस्या है अजमेर सम्राट सिटी को देखते हुए एलिवेटेड का काम चल रहा कचेरी रोड पर आईसीआईसी बैंक के सामने नाले का बना गड्ढा जो कि हादसे को न्योता दे रहा है। इस रोड पर जिस दिन भारी वाहन का आवक जावक रहता है, यह रोड इतना व्यस्त रहने के बावजूद भी प्रशासन को कोई खैर खबर नहीं। 8 से 10 फीट गहरा गड्ढा जिसे यातायात विभाग का डिवाइडर लगा रखा है, जब कि इस दिनों स्कूल की परीक्षा भी जारी है। दूसरी एलिवेटेड का कार्य भी जारी है। भारी वाहन जैसे जेसीबी, बुलडोजर, स्कूल बसें आदि इसी रोड से गुजरती है। प्रशासन की आंखें तभी खुलेगी जब कोई बड़ा हादसा होगा। हादसे से पहले प्रशासन इस ओर ध्यान देवे। प्रकाश जोशी। रेलवे कर्मचारी अपनी मांगों को लेकर NWREU लोको कारखाने में किया विशाल प्रदर्शन। और पर कर्मचारियों की लंबित मांगों को लेकर भारत सरकार के उदासीन रवैया, निजीकरण एवं एमपीएस के विरोध में मनाए जा रहे विरोध पखवाड़े के तहत आज दिनांक 29/4/22 को भोजनावकाश के समय NWREO की लोको कारखाना शाखा द्वारा लोको शाखा सचिव कॉम जगदीश सिंह के नेतृत्व में विशाल विरोध प्रदर्शन किया गया। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। रेल का निजीकरण बंद करो, बंद करो, बंद करो। रेल का निजीकरण बंद करो, बंद करो, बंद करो। बने रहने के लिए देखते रहिए आपके मोबाइल पर न्यूज एक्सप्रेस आवाज आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल को अभी लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। नमस्कार दोस्तों, मैं सीमा, तब तक के लिए इजाजत।